हेलो दोस्तों, कैसे हो। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे ये क्या, आज तो गर्मी बहुत है। बिट्टू सिट्टू को गर्मी लग रही है, हमें पंखा चलाना होगा। अरे अरे अरे, बिट्टू सिट्टू तो रो रहे हैं, इनको तो गर्मी लग रही है, बहुत गर्मी हो रही है। अरे अरे अरे, चुप हो जाओ चुप हो जाओ, हमने पंखा चला दिया है। अरे बेबी तो अब भी चुप नहीं हो रहे, क्या करें, और स्पीड बढ़ा देते हैं पंखे की। अरे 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 अरे, चुप हो जाओ, नहीं हो रहे, चलो। अरे बेबी को हम नहला देते हैं, ये लो। अरे बेबी चुप हो गई, अब बेबी को हम नहला देते हैं। चलो, इसके कपड़े उतारते हैं और इसको भी नहलाते हैं, गर्मी हो रही है। चलो नहाने चलो, बहुत गर्मी हो रही है, बेबी रो रहे हैं। चलो बेबी, तुम भी चलो, तुम भी नहाने चलो। अरे वाह, बेबी तो खुश हो गई, वाह। ये देखो कैसे नहा रहे हैं बेबी और बिट्टू सिट्टू, तीनों खुश हो गए हैं। ये देखो, अब इनको गर्मी नहीं लगेगी। ये देखो बेबी कितना खुश हो रहा है, वाह। ये देखो दोस्तों, कैसे नहा रहे हैं ये तीनों, बहुत खुश हो रहे हैं ये। चलो बेबी, नहा लिए, अब तुम चलो यहाँ बैठ जाओ। अब चलो यहाँ बैठो, कुर्सी पर बैठ जाओ। चलो चलो बिट्टू और सिट्टू, तुम भी आ जाओ इधर, यहाँ बैठो। चलो अब तुम्हारे लिए हम पंखा चला देते हैं, अब तुम्हें गर्मी नहीं लगेगी, अब रोना नहीं। चलो इसे पंखे को आगे कर देते हैं, अब पंखे को चला देते हैं। अरे वाह, बेबी तो खुश हो गई और बिट्टू सिट्टू भी, तीनों खुश हो गए, वाह, वेरी नाइस। यहीं बैठो तुम, हवा खाते रहो, गर्मी हो रही है ज्यादा। अरे ये क्या, इन जानवरों को भी गर्मी लग रही है, चलो इनको भी पानी में डाल देते हैं, ये भी नहा लेंगे, गर्मी हो रही है ज्यादा। चलो ये घोड़ा रह गया, और ये हल, हल को भी गर्मी लग रही है। अरे काऊ भी खुश हो गई, और ये एलिफेंट भी खुश हो गया है, वाह। ये देखो, ये जानवर भी नहा रहे हैं। ये देखो दोस्तों, ये एलिफेंट है, इसको यहाँ रख देते हैं, एलिफेंट नहा लिया है अब। और ये देखो दोस्तों, ये है जिराफ, इसको भी यहाँ रख देते हैं। और ये है घोड़ा, चलो तुम भी यहाँ पे खड़े हो जाओ। और ये देखो, ये है दरियाई घोड़ा, इसको भी यहाँ कर देते हैं खड़ा। और ये है हल, और ये है काव, चलो काव को यहाँ रख देते हैं। काव भी नहा लिए, अब इन्हें गर्मी नहीं लगेगी। और ये देखो हल, चलो हल को यहाँ खड़ा कर देते हैं अब। चलो तुम यहाँ खड़े हो जाओ हल, अब किसी को गर्मी नहीं लगेगी, तुम सब नहा लिए हो अब। अरे ये क्या, ये तो ट्रैक्टर है, चलो इसे भी पानी में डाल देते हैं। और ये गया पानी में, वाह। और ये क्या है, कार, इसको भी पानी में डालते हैं, चलो। और ये गई कार, ये भी पानी में गई, वाह, वेरी नाइस। ये देखो दोस्तों, रेड कलर की कार, और ये है येलो कलर का ट्रैक्टर, इनको भी पानी में डाल दिया हमने। अरे ये क्या है, ट्रैक्टर है ये तो रेड कलर का, चलो इसको आगे लेकर चलते हैं।
चलो यहीं रुक जाओ तुम। ये क्या है? हेलीकॉप्टर। चलो इस हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। कल मिलते हैं, बाय।